तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आज भाई वापस आ रहे हैं अपनी बाइक की सर्विस करा के। सर्विस क्या मतलब, इसमें एक सिम्स की दिक्कत आ रही थी कुछ, तो इंजन नॉइस वगैरह बहुत ज़्यादा हो रही थी। लास्ट मैंने 3 महीने पहले सर्विस भी कराई थी, बट उन लोगों ने कहा ठीक है ये थोड़ा चलाओगे तो ठीक हो जाएगा। ये नॉइस तब भी आ रही थी। पर यार मैं क्या बोलता, फिर मैंने कहा ठीक है देखते हैं चला के कैसी चलती है। बट भाई 2-3 महीने हो गए फिर भी वो नॉइस इतनी बेकार लग रही, जैसे भाई शर्म आ रही थी बाइक चलाने में कि कैसी बाइक हो गई है, इतनी गंदी आवाज़ आ रही थी उसमें से। तो भाई अब हमने ये चीज़, मैं कल लेके गया परसों बाइक थर्सडे को। तो भाई पहले इन्होंने कपड़ा लगाया पीछे और बोला कोई दिक्कत नहीं सब ठीक है। अरे यार मैंने कहा मैं ऐसे ही लेके आया हूँ तो ले जाऊँगा वापस, कोई दिक्कत नहीं है, तो मैं यूँ ही लेके आया हूँ इतनी दूर। तो भाई मैंने उनको पास से सुनाया, मैंने कहा ये देखो और अपनी दूसरी बाइक चलाओ जो स्टॉक में खड़ी है, उसकी आवाज़ सुनो तो पता चल जाएगा आप लोगों को। तो फिर भाई उन्होंने माना और कंसिडर किया। फिर यार वो मुझसे चार्ज करने लगे 1200 के करीब, कि 1200 से 1500 रुपये लगेंगे आपके। मैंने कहा ये तो चीज़ वारंटी होनी चाहिए, इंजन से रिलेटेड चीज़ है, इंजन नॉइस आ रही है। तो भाई अब कह रहे हैं सर इसमें तो चार्ज लगेगा। मैंने क्या किया भाई, कई बंदों ने कराया था ये चीज़ वारंटी में, प्राइम वालों ने, यही नारायणा वाले शोरूम में, बट क्या है वो मान नहीं रहे। तो मैंने उन लोगों का बिल लिया और बोला भाई ये देखो तुमने 32 रुपये लगे उस बिल में सिर्फ, और सारा काम करके दे दिया उन्होंने। तो अब बात क्या बनी कि ये लोग मानने को तैयार नहीं। तो भाई मैंने कर दी कंप्लेंट ट्राइम्फ के पोर्टल पे। अब भाई ट्राइम्फ के पोर्टल वाले, जो कंप्लेंट वाला पोर्टल है वो थोड़ा सीरियसली लेता है इस चीज़ को। तो भाई उन्होंने तुरंत ही रिक्वेस्ट आईडी जनरेट कर दी, इनके पास पहुंच गई रिक्वेस्ट। अब इन लोगों ने फिर मेरा ये 0 रुपये में कर दिया, 1 भी रुपया नहीं ले इस चीज़ का। तो भाई ये चीज़ तो प्रॉब्लम करवा ली। बाकी हमारा थोड़ा विंटर कैंप भी चल रहा था बाइक का, तो उसमें ये चेन टेंशनर वगैरह, चेन टाइट और ल्यूब वगैरह सब ऐसे ही कर रहे थे फ्री में, चेकअप वगैरह, थोड़ा बैटरी हेल्थ चेकअप वगैरह कर रहे थे, तो हमने वो भी करवा लिया। अब हम निकले हैं वापस। तो आवाज़ तो अब वैसी नहीं आ रही है, पहले से बेटर साउंड है। पहले एकदम झन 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 आवाज़ आती थी बाइक में, तो वैसा तो नहीं है। तो उन्होंने मुझे टेस्ट ड्राइव भी करके दिखाई है, मतलब मैंने टेस्ट ड्राइव भी ली कि इस बार कैसी चल रही है कैसी नहीं। तो पहले से बहुत बेटर है। बाकी अब देखते हैं आगे ये प्रॉब्लम ना आए, इसी का मैं भी थोड़ा वो करता हूँ आशा, और बढ़िया से आती रहे अपने भी व्लॉग। तो यार अब हम निकल रहे हैं। सर्विस भी थोड़ा क्या है, एयर फिल्टर वगैरह भी चेंज करा लिया था। मैंने कहा यार सब चीज़ कर लो, डिस्क पैड वगैरह। अब 1 साल हो गया है भाई, 1 साल से ऊपर, और मेरे आगे वाले डिस्क पैड चेंज नहीं हुए अभी तक, क्योंकि क्या है मेरी आदत ही नहीं है यार ज़्यादा डिस्क ब्रेक मारने की। बहुत इमरजेंसी सिचुएशन में ही मारता हूँ, बाकी मैं मैक्सिमम पीछे की ब्रेक यूज़ करता हूँ। और पीछे के मेरे डिस्क पैड हैं ऑर्गेनिक, मतलब बहुत सॉफ्ट है वो, तो बहुत जल्दी घिसते हैं यार। वो सस्ते भी आते हैं, 200-250 रुपये के आते हैं। अब वो तो मैंने डलवा लिया पीछे वाले डिस्क पैड, आगे वाले के 10,000 किलोमीटर से ऊपर हो चुके हैं, पर भाई अभी कोई भगवान की दया से वो चेंज करने की नौबत नहीं आई। और मैं बताऊं भाई आगे वाले डिस्क पैड 3000 रुपये के हैं मेरे बाइक के, 3000, और पीछे वाले सिर्फ 220 रुपये के, पता नहीं 260 रुपये के, ऐसी कुछ है। बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ह्यूज डिफरेंस है। बाइक में भी, ब्रेक में भी डिफरेंस है आगे पीछे की, बट जहाँ यूज़ हो वहीं करो। तो अभी तो आगे का डिस्क पैड सब बढ़िया है। बाकी अब भाई यार बाइक चलाने में थोड़ा मज़ा आ रहा है। मैं आपको इसी वीडियो में बिफ़ोर आफ्टर का साउंड सुनाऊंगा, जो
मेरी बाइक में पहले आवाज़ कैसी आ रही थी और उसके बाद कैसी आई है। जो इन्होंने टेंशनर वगैरह सिम्स का जो भी किया हो, मुझे तो इतना आइडिया है नहीं, बट कुछ तो किया है इन्होंने ठीक। तो बस इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और मेरे इस चीज़ के उन्होंने एक भी रुपया चार्ज नहीं किया, ये सब वारंटी के अंडर किया उन्होंने। पहले तो मान नहीं रहे थे यार, फिर मैंने मार दी कंप्लेंट होटल पे, तो मान गए यार, अब फ्री में कर दिया बंदों ने। बढ़िया बंदे हैं ये नारायणा वाले। और यार अभी ये एक तो ड्राई वॉशिंग कर रहे हैं बाइक की, बाइक इतनी साफ़ हुई नहीं जैसे पहले होती थी। और ये भाई कार जितना चार्ज लेते हैं वॉशिंग का, 260 रुपये। तो भाई अब क्या है, इस बाइक का यही है कि 16,000 रुपये सर्विस करानी है। इंजन ऑयल वगैरह सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा बीच में जनरल चेकअप होता रहता है। अब वो करवा भी लेना चाहिए। चेन में दिक्कत आ जाती है चेन, क्योंकि भाई चेन अगर ड्राई चलाओगे बड़ी दिक्कत आती है। हाँ, तो स्मूथ रहती है बाइक, वो चीज़ ठीक है। और भाई मक्खन जैसी बाइक फील हो रही है अब, इसमें कोई वो नहीं आ रहा जैसे पहले था। तो इसकी एक नई बाइकें भी लॉन्च हुई है, स्पीड 25 करके। तो उसमें भी पावर वगैरह सब सेम ही है, पावर रेशियो जो भी है सारा सेम है, इंजन पूरा सेम है, बट वो उसका प्राइस इंक्रीज़ करते हैं। थोड़ी चीज़ें डाली इन्होंने उसके अंदर, जैसे एडजस्टेबल लीवर दे दिए हैं, क्लच और ब्रेक वाले अपने हाथ की लेंथ के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। और कुछ चीज़ें और टायर वगैरह चेंज करते हैं। टायर की प्रोफाइल पता नहीं वेलस्टीन कौन सी कंपनी है, वो डाल दे, वो थोड़ी बढ़िया कंपनी है। इससे है अपोलो भी बढ़िया, अपोलो का अल्फ़ा H1 जो मेरी बाइक है, इसमें अपोलो अल्फ़ा H1 पड़े हैं। तो पीछे से ट्रक आ रहा है, साइड से निकलते हैं। तो बाकी उस बाइक में जो नई वाली लॉन्च की उसमें थोड़ा सा साइलेंसर और चेंज कर दिया उन्होंने, पाउडर कोटेड कर दिया ब्लैक कलर से। अपना निकलते हैं यार, ग्रीन हो रही है तो भाई बस यही है। अब हम जा रहे हैं अपने घर की ओर, शाम होने वाली है। ये थोड़ा एरिया पड़ जाता है अपना पंजाबी बाग का, यहाँ से निकलेंगे अपने घर। और फिर बस आज के लिए इतना ही था। बाकी अगर कुछ पसंद आया हो यार, ब्लॉग में इंफॉर्मेटिव लगा हो, तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। तो भाई अगर मैं बताऊं, अगर किसी को नारायणा शोरूम वाले या कहीं पे भी बोले कि ये भाई वारंटी के अंदर नहीं है, जो ये बेकार से आवाज़ आ रही है बाइक में इंजन से झंझन वाली, तो भाई स्टार्टिंग में तो वो मानेंगे नहीं, डिनाइट कर देंगे कि ये आवाज़ ही नहीं आ रही, सब ठीक है। बट तुम लोगों को क्या करना है कि पहले तो उनको मनवाना है कि भाई ये ध्यान से सुनो, आवाज़ आ रही है, और फिर वो बोलेंगे कि भाई ये वारंटी में नहीं होगा। तो भाई तुम लोगों को फिर बोलना है कि भाई ये चीज़ वारंटी में कई बंदों ने कराई है, मैं बिल ले सकता हूँ। अगर आपको बिल ना भी मिले किसी बंदे से, तो आप वैसे मैं बताऊँ, ये लोग बिल में मेंशन करते नहीं है ये चीज़, इन्होंने जो ठीक करते हैं ये। तो आप क्या करना, कंप्लेंट डालना, मेल करना ट्राइम वालों को, इनके पास रिक्वेस्ट पहुंच जाएगी कंप्लेंट की, और उसके बाद ये खुद आप लोगों से बोलेंगे कि ठीक है हम इसको ज़ीरो कॉस्ट में करेंगे। तो इस चीज़ का अंडर वारंटी करेंगे, टेंशन मत लो। वो थोड़ा सा पैसा कमाने के लिए बोलते हैं। अब जो बंदे ने मेरे सामने, एक बंदे ने 2000 रुपये दिए सेम प्रॉब्लम के, अब बंदे ने उन लोगों से बोला नहीं ज़्यादा, ना कोई कंप्लेंट वगैरह की होगी, तो उसको देने पड़े पैसे, ले उन्होंने, बंदे दे देते हैं यार कि कौन माथा पच्ची करे। अब भाई जो कर सकता है वो करे, जिसको नहीं करनी वो दे दे। तो हमने तो भाई थोड़ा कर लिया, करने में क्या ही है, फ़ोन तो चलाते ही, फ़ोन से कंप्लेंट हो जाती है बस। तो यार अगर पसंद आया हो व्लॉग आज का, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें यार। अगर आपको कुछ क्वेश्चन हो, कुछ पूछना हो उसके बारे में, ये जो प्रॉब्लम आ रही थी ट्रायम्फ की बाइक में, तो बताना मुझे, मैं आपकी हेल्प करूँगा। और मेरे पास बिल भी है, किसी को चाहिए तो बताना। और
और बाकी बस मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एन्जॉय।